देख सकते हैं भाई ने यहाँ पे हॉट चॉकलेट पाउडर डाल दिया है और थोड़ी शुगर ऐड करी है। एंड ये भाई की स्पेशल मशीन है जो यहाँ कहीं और नहीं मिलती है। ये भाई फेमस है नैनीताल में। क्या नाम भाई आपका? हाँ, विनीत भाई नाम है। नैनीताल में लेक के सामने आपको मिल जाएंगे, माल रोड से थोड़ा सा पहले। तो भाई ज़रूर यहाँ पे इनकी कॉफ़ी ट्राई करें एंड मैं टेस्ट करके बता दूँ गाइस। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी कॉफ़ी आ चुकी है एंड टेस्ट करके बताने कैसी है। हैदर भाई कैसी लगी? मेरे को भी अच्छी लगी। यहाँ पे हॉट चॉकलेट ब्रो, नॉट अ कॉफ़ी। दीदी ने हमें सब कुछ क्लियर